हर महादेव। घर का कितना महत्व होते हैं देखें आप, इस पीपल के वृक्ष पर पक्षियों ने एक अपने घर और घरौंदे बनाए हुए हैं। हम लोग अपने छोटे से घर के लिए इतना परेशान होते हैं, लेकिन आप देखें प्रकृति किस तरह से एक वातावरण उपलब्ध करा देती है पक्षियों के लिए। और पक्षी आनंद के साथ आंधी तूफान बरसात और धूप को सहते हुए भी अपने इस घर में रहते हैं, और हम लोग बड़े बड़े घरों में रहकर भी चिंता करते हैं। जाको राखे साइयाँ मार सके ना कोई। देखिए इस प्रकृति का महत्व और आनंद लीजिए और अपने आप को भाग्यशाली समझिए। जो जहाँ जैसी स्थिति है अपना निवास बना के रहें। हर हर मैं जय जय श्री राम।